नमस्कार भाइयों बहनों, मैं सोनू गौड़ी रावत और आज हमने मंगाया है खरसो जो कि आजकल बहुत फेमस है। और ये देखिए, ये है इसका कुछ साइज़। अभी खोल के देखते हैं, आपको बताते हैं। महंगा तो बहुत है, 220 रुपया लिखे है, लेकिन हमने 150 रुपये मीशो ऐप से मंगवाया है। ये दिखने का आपको बड़ा है, लेकिन है ये अंगूठे के साइज़ का। बाकी तो आपने बचपन में देखा होगा, सिंदूर में नाम खरसो होता था, तो वो